हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। ट्रक मास्टर इंडिया सामने देख सकते हैं, मेरा ट्रक खड़ा है, ये रहा। हम अभी ट्रक में चढ़ते हैं और हमारा ट्रक में आज ये क्या लोड है गाइस, पता नहीं क्या बालू टाइप का लोड है, इसी को आज ले जाना पड़ेगा गाइस। ट्रक को स्टार्ट किया अभी अभी निकलते हैं गाइस। और आज हमें जाना है मालदा से खड़गपुर। चलिए गाइस निकलते हैं। देख सकते हैं गाइस, अभी ट्रक का केबिन आप लोगों को दिखाते हैं। फर्स्ट टाइम है मेरा ट्रक मास्टर इंडिया में। इधर जाना गाइस, अभी ट्रक का केबिन देख सकते हैं, देख सकते हैं ट्रक, देख सकते हैं गाइस। ट्रक का हॉर्न बहुत ही बढ़िया है। ये रहा ट्रक का केबिन, पंखा घूम रहा है, बहुत गर्मी भी लग रहा है इसीलिए। चलिए गाइस, बहुत पुराना ट्रक है गाइस। अभी देख सकते हैं गाइस, गाड़ी आप कितना गाड़ी है, देखो गाइस यहाँ कितना जाम लगा हुआ है, देखो। चलो गाइस चलते हैं। अभी मालदा जाने में गाइस 190 किलोमीटर बाकी है। चलिए गाइस चलते हैं ट्रक लेके। देख सकते हैं ट्रक, और इस ट्रक को चला के पैसा मिलेगा और भी ट्रक खरीदेंगे गाइस। अभी एक बार से नहीं होगा, और भी जॉब लेना पड़ेगा, उसके बाद होगा। मेरा ट्रक का केबिन गाइस, अभी हम लोगों को इंडिकेटर देखिए जाना पड़ेगा। चलिए देख सकते हैं ट्रक हमारा चल रहा है, अभी चल रहा है फिलहाल। अभी हाँ 70 रुक गया गाइस, अभी 80 तक जाएगा ट्रक। नहीं गाइस, ये 75 ही लास्ट है, मतलब 75 तक। चलिए गाइस चलता है। गाइस फाइन कट गया 500 का। ग्राफिक बहुत ही बढ़िया है। हम लोग बर्धमान पहुंच गए गाइस। हो गया छोटा सा ट्रक। चलिए गाइस चलते हैं। मेरा ट्रक देख सकते हो गाइस। अब यहाँ पर ओ अच्छा, मैंने हम लोग को डायरेक्ट नहीं जाना पड़ेगा गाइस। हम लोग डायरेक्ट खड़गपुर नहीं जाएंगे, यहाँ पर बर्धमान में लोड खाली होगा, उसके बाद और भी लोड लेके जाना पड़ेगा खड़गपुर। किधर है पिकअप पॉइंट, नहीं है खाली होगा। देख सकते हैं उधर हो गया गाइस। अभी देखते हैं क्या लोड देता है इस बार। ये तो ये देख सकते हैं, हमको ट्रक को पार कर दिया गाइस। क्या लोड देते हैं देखते हैं, और कितना पैसा मिलता है वो भी देखते हैं। कितना पैसा मिला, कुल 8600 गाइस। मेरे को लोड मिल गया, अब जाना है खड़गपुर। स्टार्ट कर लिया, निकल गए खड़गपुर के लिए। ये हमको आज स्टील कॉयल लोड कर दिया गाइस। अभी चलता है, चलिए गाइस। देख सकते हैं तो थोड़ा ट्रैफिक है गाइस, बहुत ही ट्रैफिक है, थोड़ा सा है, ज़्यादा नहीं। थोड़ा देर रुकना पड़ेगा। अगर हम साइड से निकल ले तो क्या होता है, साइड से निकलने से क्या होता है।
हाँ भाई, साइड से निकल लिया। ठीक है, मुझे निकलना नहीं चाहिए लेकिन मैं साइड से निकल लिया। चलिए भाई, जब चलते हैं हाईवे में पहुँच गए। खड़गपुर जा रहे हैं अभी हम लोग। चलिए भाई, फिर से टाइम कट गया 5 मिनट। चलिए दिखाते हैं हम लोग को ये सामने का स्क्रीन। ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक कमेंट शेयर जरूर करना, सब्सक्राइब भी करना। फिर से फाइन कर दो गाइस। गाड़ियाँ भगने पे थोड़ा सा। चलिए गाइस, थोड़ा सा फोन में डिस्टर्ब हो गया था इसलिए अभी चल रहे गाइस। चलो पुराना ट्रक देख सकते हैं। देखो गाइस, जाम हो गया था। चलिए गाइस, चलते हैं। ये बहुत ही दूर रास्ता है गाइस, से 5 मिनट चला गया। नहीं यार, दूर नहीं गए, हम लोग खड़गपुर पहुँच ही गए। वेलकम टू खड़गपुर। चलो गाइस, इधर हम लोग दाहिने तरफ लेता है चलते। हमारा तो हमारा लोड को खाली करना होगा। सामने ही है, ज़्यादा नहीं है। चलिए गाइस, तो चलिए गाइस चलते। थोड़ा दूर हाँ, दाहिने तरफ है, इधर ट्रक को लेना पड़ेगा। ये भाई हमारा यहाँ पे लोड खाली होगा। ट्रक को लगा रखिए गाइस, और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए लाइक कमेंट शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना गाइस। देखिए ट्रक यहाँ पर लगा लेते, देख सकते हैं। हो गया, मिलते हैं गाइस अगला वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।